بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پھر شاہ صاحب کا جو ہے نا حکم تھا کہ پہلے میرا بیان، میں بہرحال آپ سے بھی معذرت چاہتا ہوں، حضرت حافظ بنیامین عابد صاحب سے، انہوں نے رات کو سیالکوٹ میں خطاب کرنا ہے، اور میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ان کی زندگی کے یہ سفر اپنی حفظ امان نصیب فرمائے۔ لوگ آدھا گھنٹہ تقریر سنتے ہیں پھر تھک جاتے ہیں، یہ خود ابار ہے۔ میں سمجھتا ہوں دنیا میں مظلوم لوگ ہیں، اگر 5 منٹ بھی تقریر زیادہ کریں تو متولی مسجد کو موت آ جاتی ہے، کہتے اتنی ٹائم لگا دیا آپ نے جمعہ تو پڑھایا۔ میں کہتا ہوں مسجد کا مولوی کوئی جاہل نہ بنایا کرو، کسی مولوی کو بناؤ، مولوی مولوی کی عزت کرتا ہے۔ یہ مرکز توحید کو سعادت حاصل ہے، جب کوئی خطیب آتا ہے میں یہ نہیں کہتا یہ 10 منٹ کرے گا، مختصر کرے گا، اس بیچارے نے 24 گھنٹے کا سفر کیا ہے، رات بیان بھی کیا ہے۔ اب میں کون ہوں، میری زندگی کا، میرے بھائیوں کی زندگی کا ٹائم سٹیج سیکٹری کے پاس نہیں ہے، سٹیج سیکٹری کو میری بات پہنچاؤ، ہماری زندگی کے ٹائم کا پتہ اللہ کے پاس ہے۔ ہمارے ٹائم نہ بتایا کرو، ہماری مظلومیت دیکھی کرو، 24 گھنٹے گاڑی کراش کر رہی ہے، پھر اٹھ جاتی ہے، پھر نیند آتی ہے، پھر اٹھ جاتے ہیں، پھر نیند آتی ہے۔ یہ مظلوم لوگ ہیں، قرآن سنانے کے لیے پوری دھرتی پہ رات دن لوگ خراٹے لے رہے ہیں، نیند کر رہے ہیں، اور حافظ بنیامین عابد صاحب دھند میں ظالموں کے ہاتھ میں پھنسے ہوئے ہیں۔ یہ مظلوم لوگ ہیں، ان کی قدر کیا کرو، رات دن آپ کے مسلک کی چوکیداری کرتے ہیں، آپ کے عقیدے کی ترجمانی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنی حفظ امان نصیب فرمائے۔ میں ڈیرہ غازی خان آمد پر اپنے دونوں بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جو باقی جو ساتھی آ رہے ہیں جیسے رانا شفیق صاحب پسروری غازی اسلام، اور ہمارے استاد محمد شریف صاحب حفظ اللہ تعالی، اور شیخ الحدیث شفیق الرحمان علوی صاحب، پروفیسر محمد ابراہیم بھٹی صاحب، اور اسی طرح سید طیب الرحمان صاحب، اور خالد مجاہد صاحب، محمد عامر صدیقی صاحب، قاری یاسین حیدر صاحب، یہ سارے کے سارے خطیب جو اشتہار میں لکھے ہوئے ہیں وہ انشاءاللہ آپ کے مرکز میں، آپ کے مرکز کو اپنا مرکز سمجھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے۔ حضرت شاہ صاحب کا ہم ٹائم نہیں مقرر کرتے، ہم نے اسی لیے ٹائم ان کو ان کے ٹائم پر دیا ہے تاکہ تقریر تھوڑی نہ کریں۔ الحمدللہ وحدہ، والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد، اما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون۔ ذی وقار علماء کرام، بزرگوں اور دوستوں، واجب الرسوخ قابل احترام اسلامی روحانی ماحول، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دے 99 نام جڑے نام اس نے مخلوق پر اپنے پیاروں پر زہر کی،
ऐसे उसकी शिफात की कोई हद ही नहीं है, कोई इंतहा ही नहीं है। लेकिन अपने नामा चो 99 नाम उसने मखलूक पर जहर फरमाए, जिड़ा उन्होंने नामा नू याद करे। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया उन्हें नावों को याद करे और उसका अकीदा उन पर पूरी तरह हो, उसके मानी समझा हो और उन सिफात अंदर किसी मखलूक में शरीक ना करे, तो ऐसा शख्स अल्लाह के नाम याद करन की वजह तो और पढ़न की वजह तो जन्नत जाए। लेकिन ये सारे नाम उसके सिफाती जाती नाम जो है उसका वो अल्लाह है। अल्लाह तबारक व तआला का जाती नाम तवज्जो है तुहाडी, अल्लाह तबारक व तआला का जाती नाम अल्लाह है, बाकी सारे नाम उसके सिफाती। ये हुण पुकारने वाले दुआ करने वाले की मर्जी है कि जदों उसनों पुकारे दुआ करे उसके जाती नाम नाल या उसके सिफाती नाम। अल्लाहुम्मा दे अल्फाज कहे और बहुत सारी ऐसी अदईया मसनूना ने जिद विच नबी अलैहिस्सलाम ए जाती नाम बयान फरमाया। अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, इसी तरह बहुत सारी ऐसी भी दुआएं हैं जिद विच नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला दे सिफाती नाम का जिक्र फरमाया। मसलन या हय्यू या क़य्यूम बिरहमत का अगीस, यानी नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ अल्लाह नू जाती नाम नाल भी याद फरमाया और सिफाती नाम नाल भी याद फरमाया। उसका जाती नाम भी हक है और उसके सारे सिफाती नाम भी हक। जदों उसका नाम जाती लिया जाए तो सिफाती असमाए पाक का इनकार नहीं होता, और जदों सिफाती नाम नल अल्लाह की जात को पुकारिया जाए तो उसके जाती नाम का इनकार नहीं होता, क्योंकि दोनों नाम हक। चाहे तुसी जाती नाम लो या सिफाती नाम लो। इसी तरह सरवर कैनात जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दे दो नाम जाती, एक मोहम्मद और दूसरा अहमद। अहमद नाम जो है ये अल्लाह पाक ने बयान फरमाया, नाम ये अल्लाह ने रखे, और मोहम्मद नाम नबी अलैहिस्सलाम दा घर वाले ने रखे। लेकिन हैरान कुन बात है कि जेड़ा नाम अल्लाह ने रखे है वह कुरान पाक में एक बारी बयान हो, और जेड़ा नाम घर वाले ने रखे है वह कुरान पाक में चार बारी बयान हो। इस तो अगली बार कि नबी अलैहिस्सलाम कलमाए तैयबा अंदर नाम जेड़ा हजूर का बयान होता है वह रब का रखे होया नहीं, हजूर के घर वाले ने रखे हो। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जेड़ा अल्लाह आपका नाम अहमद रखता है और तुरात जबूर इंजील फिर कुरान
उस नाम नू नाजिल फरमांदा है। और अब कह सकता कि मैं नाम रखिया है मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अहमद, लिहाजा मेरा नाम रखिया होया बोलिया जाए और हजूर नू बुलाया जाए और कलमा शहादत अंदर, कलमा तैयबा अंदर, या कुरान पाक अंदर, या हदीस पाक अंदर, सब तो ज्यादा नाम तो वह बयान होना चाहिए सी ना जो अल्लाह ने रखिया है। लेकिन मामला इसके बराक्स है, कुरान पाक अंदर भी वही नाम ज्यादा बयान होया जेड़ा कौम कबीले घरवाले ने रखिया है। कलमा तैयबा अंदर भी मुहम्मद रसूलुल्लाह रखिया गया है। कलमा शहादत के अंदर भी अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु रखिया गया है। अहदीस पढ़ते जाओ सब तो ज्यादा नाम जेड़ा बयान होया है वह घर वाले अंदर रखिया होया मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाकी सारे नाम नबी अलैहिस्सलाम दे सिफाती नाम दे, यानी आप शाहिद ने, मुबशर ने, नज़ीर ने, दाई इल्लाह ने, सराज मुनीरा ने, रहमत अलिलालमीन ने, या आपने फरमाया मेरा नाम आकिम है, मेरा नाम हाशिर है, मेरा नाम नबी अलैहिस्सलाम फरमाया मेरा नाम माही है, हजूर अपनी सिफात अपने नाम बयान फरमाते गए। गोया जदों नबी अलैहिस्सलाम ने जाती नाम नल बुलाया जाए, पुकारिया जाए, जिक्र किया जाए नबी अलैहिस्सलाम नो ते सिफाती नाम का इनकार नहीं होता। तो जे सिफाती नाम नल हजूर का तस्करा खैर फरमाया जाए तो आपके जाती नाम का इनकार नहीं होता। जेड़ा आप रखिए वह भी नाम हक होता है, जेड़ा रब रखे वह नाम भी हक होता है। इनकार दोहां नामों का नहीं हो सकता। मुहम्मद आपका नाम घरवाले ने रखे ये भी हक है, इसी तरह रब ने अहमद रखे है वह भी हक है। जिहड़ियां सिफाती नाम हजूर नूं बख्शे गए ने वह भी हक ने, वह सिफात का जिक्र भी कुरान पाक च आया है। कई आपकी सिफाती नाम का तस्करा कुरान पाक हदीस पाक मौजूद है। थोड़ा जा आगे बढ़ी अल्लाह और उहदे रसूल तो बाद असहाबे रसूल की तकसीम जरा वेख लो कि असहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने भी नाम जड़े ने, हालांकि असहाबे रसूल के अपने अपने नाम मौजूद ने और उन्होंने सारे कलमा पढ़िया इस्लाम में दाखिल होए ने, उतो उम्मत रसूल शुरू हुई है। उम्मत रसूल का अव्वल, उम्मत रसूल का आगाज, उम्मत रसूल की बुनियाद सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने। उन्होंने कुरान पाक अल्लाह तबारक व ताला ने, हालांकि अल्लाह ने सहाबा किराम का जेड़ा नाम आप रखे है, तवज्जो मेरे वर रहे, सहाबा किराम का जेड़ा नाम अल्लाह ने आप रखे है वह केड़ा है, हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन। अल्लाह ने सहाबा का नाम की रखे हूँ तुम सोते हो तो मेरा कसूर तो कोई नहीं। सहाबा किराम का अल्लाह ने ना केड़ा रखे है, हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन। अल्लाह फरमाता है कि तुहाडा नाम अल्लाह ने केड़ा रखे है मुस्लिमी। सहाबा किराम का अल्लाह ने जेड़ा नाम रखे है वह मुस्लिमीन है। लेकिन इन मुस्लिमीन यानी सहाबा किराम ने जिन्हों का नाम अल्लाह ने खुद मुस्लिमीन रखे है, लेकिन जदों इन्होंने बुलाया ना कुरान मुखातब किया है तो मेरे इल्म के मुताबिक कुरान पाक एक जगह भी यह जी नहीं, एक आयत भी ऐसी नहीं कि अल्लाह ने अपने रखे हुए नाम नाल इन्हानु बुलाया होए और कहा होए कि या अय्युहल मुस्लिमून। नहीं, जदों भी अल्लाह ने बुलाया इन्हों सिफाती नाम नाल बुला के याद किया है या अय्युहल्लज़ीना, उची बोलो या अय्युहल्लज़ीना आमन, नाम खुद मुस्लिमीन रखे है लेकिन बुला अल्लाह सिफाती नाम ना रहे है या अय्युहल्लज़ीना आमनु। एक कम 90 आयत कुरान पाक मौजूद है जिदे अल्लाह ने सहाबा किराम नु मुखातब किया है किन लफ्जा नाल, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ईमान वालो, ए ईमान वालो, उनादे सिफाती नाम नाल याद किया है। क्यों? बंदे की फितरत है कि उन्हों सिफाती नाम नाल याद करिए ना तो बंदा खुश होता है, बंदा राजी होता है। मैं तुझे मिसाल देना, तुहाडे कोल कोई बंदा जा रहा होवे ना डॉक्टर होवे ते तुहाडा कोई बच्चा तुहाडे कोल पढ़िया लिखिया बंदा उसनों मुखातब करेगा वे ना डॉक्टर साहब जरा रुकिया जे मेरी गल सुनिया जे, तो डॉक्टर खुश हो सी कि बच्चा जिन्हें मैंने बुलाया मुखातब किया कोई पढ़िया लिखिया कोई समझदार है शोर आला है
ते जे ओदा नाम होवे मसलन ओदा नाम होवे सलमान डॉक्टर दा, ते तुसी कहो सलमान रुक जा गल सुन दे, ओ बंदा त्रै वारी चार वारी वेखसी मैं बच्चा पढ़िया कित्थों, ये कोई बड़ा बाखी जिहा ना फरमान जिहा कुरख जिहा कि इहनू पता ही नहीं कि वडेरे नू बुलाई दा किवें, हालांकि ओदा नाम सलमान है लेकिन वह जाती नाम नाल एडा खुश नहीं होया जेडा सिफाती नाम नाल खुश होया। थोड़े उस्ताद जा रहे हो तुम जाति नाम लवो तो वह इन्ने राजी नहीं होंगे, ये उस्ताद जी कहोगे शेख साहब कहोगे मौलाना साहब कहोगे कारी साहब कहोगे हाफिज कहोगे सारे उदे सिफाती नाम ने, लिहाजा इस नाल बंदा खुश होंदा है। कुराने पाक विच अल्लाह ने सहाबा इकराम नूं जदों भी लिया नाम लैके सम्माक मुस्लिमीन जिहड़ा नाम आप रखिया उस नाम नाल आवाज नहीं दित्ती बल्कि फरमाया या अय्युह अल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालों, फिर जदों उन्हां दी तकसीम कीती उन्हां दी सिफात दा जिक्र कीता जिहड़ी सिफत सहाबा च मौजूद है उस सिफत नाल बुलाना उस सिफत नाल याद करना ये अल्लाह की भी सुन्नत है ते रसूल अल्लाह की भी सुन्नत है। जिहड़ी सिफत तुहाडे च मौजूद होवे जिहड़ा वसफ मौजूद होवे जिहड़ी खूबी मौजूद होवे उस खूबी नाल याद करना ये अल्लाह और उहदे रसूल की सुन्नत तरीका है। मसलन सहाबा किराम विच ऐ खूबियां मौजूद है ना, ते अल्लाह ने बयान करदिया की फरमाया, फरमाया इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, तवज्जो है मेरा टाइम पूरा होने वाला है जिंदगी का नहीं तकरीर का, इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मोमिनीन वल मोमिनात, ये किन्हां दी सिफात ने मुस्लिमीन दिया अल्लाह ने ना की रखिया सी, बोलो की ना रखिया सी मुस्लिमीन, ते मुस्लिमीन नूं अल्लाह हुण जिक्र कर रहा है ते किस अंदाज़ विच, फरमाया इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما। फरमाए सारिया सिफात मुस्लिमीन दियां ने सहाबा इकराम दियां ने, अल्लाह ने सहाबा इकराम नूं दो हिस्से तकसीम करदे होया फरमाया है والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار, अल्लाह ने नाम मुस्लिमीन रखे है लेकिन कुरान पाक अंदर आप नाम रख के ते फिर जदों बुलाया आवाज दीती है उन्होंने शान बयान की है मुस्लिमीन दे अल्फाज नाल नहीं मुहाजरीन दे नाल वल अनसार अनसार दे नाल, माजरा वो सारे साहबा मुस्लिमीन भी ने नाल नाल मुहाजरीन भी ने। तवज्जो फरमाइए गौर कीजिए, मैं पैगाम देना चाहना एक बात एक तरफ ले जाना चाहना एक दावत आली हदीस फिक्रे आली हदीस एक पैगाम देना चाहना। सहाबा किराम दा नाम की है बोलो मुस्लिमीन, सहाबा किराम दा नाम की है मुस्लिमीन, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने मुस्लिमीन दी सिफात शान बयान फरमाइया ने, फरमाया वस्साबिकून अल अव्वलून मिनल मुहाजरीन वल अंसार, अल्लाह ने नाम आप सहाबा किराम दा मुस्लिमीन रखिया है मुस्लिमीन नाम रख के फिर अल्लाह फरमांदा है मुस्लिमीन कौन ने जेड़े मुहाजरीन ने, मुस्लिमीन कौन ने जेड़े अंसार ने, मुस्लिमीन कौन ने जेड़े वल्लज़ीन तबऊ बिहसान रज़ी अल्लाह सहाबा किराम दा नाम मुस्लिमीन भी है ते मुहाजरीन भी है, उन्हां दा ही नाम मुस्लिमीन भी है ते उन्हां दा नाम मुहाजरीन भी है उन्हों का नाम भी अनसार भी है क्योंकि उन्हें हिजरत की है, एक ऐसा अमल वसम उन्हें अंदर आया है अल्लाह ने उस सिफत नालों जिक्र किया है कि मुहाजरीन ने, जदों असी सहाबा किराम नूं कहीए कि मुस्लिमीन ने उन्होंने मुहाजरीन होने का इनकार नहीं, तो जो उन्होंने अनसार कहीए उन्होंने मुस्लिमीन होने का इनकार नहीं, तो जो मुहाजरीन कहीए उदों मुस्लिमीन होने का इनकार नहीं, तो जो मुस्लिमीन कहीए उदों मुहाजरीन होने का इनकार नहीं, क्योंकि
मुस्लिमीन उन्हां दा साथी नाम है और महाजरीन और अंसार होना उन्हां दा सिफाती नाम है। जे एवें समझ नहीं आई तो फिर गौर कीजिए, साडा नाम वल्लदी नतबाऊ बेसान, वल्लदी नतबाऊ बेसान। असी पहले दो तबके अंदर नहीं, ना असी महाजरीन अंदर, ना साडा शुमार अंसार अंदर है, साडा शुमार तीसरे गिरोह अंदर केड़ा वल्लदी नतबाऊ बेसान। इहदे अंदर बाद आने वाले सहाबा भी ने, वल्लदी नतबाऊ बेसान अंदर ताबी ने, इज़ाम भी ने, वल्लदी नतबाऊ बेसान अंदर तबा ताबी ने, किराम भी ने, वल्लदी नतबाऊ बेसान। इहदे अंदर फुकहाए उम्मत भी ने, वल्लदी नतबाऊ बेसान। इहदे अंदर जितने मुहद्दिसीन उलमाए उम्मत गुजरे ने, सारे दे सारे दाखिल शामिल ने। जेडे अज दुनिया के उलमाए हक मौजूद ने, वो दाखिल इस जुमले अंदर वल्लदीन तबाऊ बेसान। और जेडे जामिया आज मरकज के अंदर फासिलीन जामिया के जनाबा जेडे फारिग हो रहे ने, वो दाखिल और इसी जुमले अंदर वल्लदीन तबाऊ बेसान। जेडे उलमाए हक रात गए तक खिताब करेंगे, सारे दे सारे इस जुमले अंदर दाखिल ने, वल्लदीन तबाऊ बेसान। जेडे मुहाजरीन दे मनहज ते ने, जेडे अंसार दे मनहज ते ने, जेडे सहाबा किराम दे मनहज ते ने, जेडे सहाबा किराम दे तरीके ते ने, वो सारे दे सारे वल्लदीन तबाऊ बेसान। जेडे कियामत तक उलमाए हक पैदा होंगे, वो सारे दे सारे इसी जुमले अंदर दाखिल ने, वल्लदीन तबाऊ बेसान। हुण मैं पूछना चाहना, जे मुस्लिमीन सहाबा जिन्हों का नाम अल्लाह ने मुस्लिमीन रखे है, जे उन्होंने मुहाजरीन किया जा सकता है हिजरत करने की वजह तो, जे सहाबा मुस्लिमीन भी ने नाल नाल अंसार भी ने, जे अबू बकर नाम मुस्लिम भी ने नाल नाल सिद्दीक भी ने, जे हजरत उमर जना मुस्लिम भी ने नाल नाल फारूक भी ने, जे हजरत उस्मान मुस्लिम भी ने नाल गली भी ने, जे अली हैदर मुस्लिम भी ने ते नाल हैदर ते मुर्तदा भी ने। फिर सुन लीजिए, जे सहाबा इकराम मुस्लिमीन भी ने नाल मुहाजरीन भी ने, जे मुस्लिमीन भी ने नाल मोमिनीन भी ने, जे मुस्लिमीन भी ने नाल कानतीन भी ने, जे मुस्लिमीन भी ने नाल खाशेईन भी ने, जे सहाबा इकराम मुस्लिमीन भी ने नाल मुहाजरीन और अंसार भी ने, वल्लदीन तबाऊ बेसान। ऐ तीसरा गिरोह जेड़ा बाद चाण वाला है, इस गिरोह दे सिफाती नाम ते क्यों पाबंदी है? जदों रब का साती नाम भी है सिफाती नाम भी है, पैगंबर के साती नाम भी है सिफाती नाम भी है, सहाबा के साती नाम भी है सिफाती नाम भी है, तो फिर सुन लीजिए, हम उनके पैरों हैं, हमारा जाती नाम मुस्लिमीन है और हमारा सिफाती नाम अहले हदीस। हमारा सिफाती नाम ऊंची बोलिए, हम कौन है? हम कौन है? अपने सिफाती नाम नाल तवज्जो फरमाए, अपने सिफाती नाम नाल मुहब्बत कीजिए, हम कौन है? नहीं तुहाडी आवाज आनी तां तुहाडी जान दी खलासी होनी। हम कौन है? जरा मिल के मुहब्बत नाल झूम के प्यार से अकीदा से कहो, हम कौन है? हमारा जाती नाम मुस्लिमीन है, हमारा सिफाती नाम, हमारा जाती नाम, हमारा जाती नाम मुस्लिमीन है, हमारा सिफाती नाम अहले हदीस। जदों सानू मुस्लिमीन किया जाएगा साडे अहले हदीस सुन दा इनकार नहीं, ते जदों सानू अहले हदीस किया जाए साडा मुस्लिमीन होण दा इनकार नहीं। असी मुस्लिमीन भी हाँ और नाल नाल बोलो अहले हदीस भी हाँ। ये साडा जाती नाम है, ये साडा सिफाती नाम है। जे एवें समझ नहीं आई, ए मजलिस लगी होवे, सारे दुनिया के मजहब के लोग बैठे होन, यहूदी बैठे होन, ईसाई बैठे होन, मुसलमान बैठे होन, जेडे मजाहब ने मिर्जई नहीं, चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने ये फैसला किया है, कादी फैज ईसा साहब ने, कि कुरान में किसी पर जबर नहीं है, हर मजहब को अपने मजहब बयान करने का हक हासिल है। मैं कहता हूं जज जस्टिस साहब सुन लो, हर मजहब को अपने मजहब के बयान का हक है, लेकिन मजहब होना चाहिए
सामने फैसला कादियानियों का है, मुजरिम कादियानी है, और आयात पढ़ रहे हो अहले किताब वाली, अहदीस पढ़ रहे हो अहले किताब वाली। अहले किताब को हक हासिल है, मिर्जियों को हक हासिल नहीं है, इसलिए कि मिर्जई दुनिया में कोई मदब नहीं है। हम कहते हैं कि वो काफिर है, वो कहते हैं कि हम मुसलमान है। मैं दसो तो सही उन्हों का मदब है केड़ा? असि उन्होंने मुसलमान नहीं मानते, तो वह अपने आप नो बोलो मिर्जई अपने आप काफिर नहीं मानते, असि उन्होंने कादी साहब तुसी दसो इन्हों का मजहब केड़ा? पहले मजहब का तयन तो करो। यहूदियों का तो मजहब है, ईसाइयों का मजहब है। यहूदियों को पूछो वो कहते हम यहूदी हैं, हिंदू को पूछो आंदा मैं हिंदू हाँ, सिख को पूछो आंदा मैं सिख हाँ, ईसाई को पूछो आंदा फखर नाल दसदा है मैं क्रिश्चियन हूं मैं ईसाई हूं, कि यहो मिर्जई को पूछो आंदा मैं मुसलमान हाँ, जबकि असि आने तुसी मुसलमान नहीं। हम उन्हें काफिर मुर्तद समझते हैं, लिहाजा उनको कोई अकलियत के हकूक हासिल नहीं है, न कुरान देता है न शरीयत देती है, लिहाजा हम तुम्हारे फैसले को नहीं मानते, नहीं मानते, नहीं ख्याल है। पर तुसी तो मनी बैठे हो, मन लगता है ताजदारे खत्मे नबुव्वत ये फैसला तुम्हें वापस लेना पड़ेगा। कादी साहब सुन लो, ये फैसला इमरान खान के खिलाफ नहीं है, ये फैसला किसी सियासी पार्टी के हक में या खिलाफ नहीं है कि तुम इस पर डट जाओ। सुन लो, ये फैसला हमारे ईमान का मसला है, अकीदे का मसला है, हमारी गैरत का मसला है। हम इस तेरे फैसले को नहीं मानते, नहीं मानते। रद्द भी करेंगे और इंशाल्लाह वापस करवा के छोड़ेंगे, मिर्जाइयों को मुर्तद करवा और दिलवा के छोड़े को इंशाल्लाह, कुछ को इंशाल्लाह। हमारी तारीफ को पढ़ो, हम कौन है? नहीं तुसी किसे काम देना, मैं लगते बनी बनी राज रात तू जलसा सुन दे आती हो, हम कौन है? जरा मिलके मोहब्बत अकीदत नाल झूम के कहो हम कौन है। हमारा जाती नाम मुस्लिमीन है, हमारा सिवाती नाम, हमारा सिवाती नाम अली अजीज, ये आज का नाम नहीं, सहाबा इकराम से चला है और आज तक जारी है। एक ही सिफाती नाम दा इनकार क्यों? सुनो, ये फिरका वराना नाम नहीं, ये हजूर से जुड़ा हुआ नाम है। फिरका वराना नाम बरेलवी है, देवबंदी है, हनफी है, शाफी है, मालकी है, हमली है, चिश्ती है, सुरवर्दी है, जाफरी है, जैदी है, करामिया है, और कदरिया है, और जाम है, और मुर्जिया है। ये सारे फिरका वराना नाम है। आलो सुनो, आलुल हदीस फिरका वराना नाम नहीं है, ये जुड़ा हुआ है हजूर के साथ, रसूलुल्लाह के साथ, हदीस वाले, कुरान वाले, हदीस वाले, आलुल हदीस, आलुल हदीस हम आलुन नबी, आले हदीस आलुन नबी ने, यही हदीस वाले, कुरान वाले, हदीस वाले, सुन्नत वाले, ये नबी अलैहिस्सलाम दे नामे पाक नाल जाते पर जुड़े हुए नाम। फिरका और होंदा है जेड़ा असल तो टूट जाए, असल तो कट जाए, असल तो जुदा हो जाए। इस कनात दे असल मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जाते पागे, जेड़ा नाम हजूर नाल जुड़िया होया होएगा वो नाम फिरका वराना नहीं होएगा। जेड़ा असल दरखत तो कट जाए, टहनी कट जाए, अलग हो जाए, जेड़ी रेवड़ तो बकरी वकरी हो जाए, अलग हो जाए, वो फिरका होएगी, वो अलग होगी। जेड़ी शाख दरखत नाल जुड़ी होवे ते जेड़ी बकरी रेवड़ दे अंदर होवे उन्हों फिरका नहीं आंदे, उन्हों अलग नहीं आंदे। हम जुड़े हुई है मोहम्मद मुस्तफा की जात के साथ, आलुल हदीस हम आलो नबी, हम ही है आलो नबी, हम ही आले नबी, हम ही है आले मोहम्मद, हम ही है आले रसूल, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पाक उसी हटे नहीं, उसी मनहज पर कायम जिस पर हुजूर छोड़ गए। तरक तौफीक मामरैन लन तदिल्लो मा तमस्सकतुम बिहिमा, जब तक दो चीजों पर कायम रहोगे मैं तुम्हें दो अमर छोड़ के जा रहा हूं। या रसूल अल्लाह वो दो अमर कौन से हैं? फरमाया एक अल्लाह की किताब, एक मेरी सुन्नत। जब तक इन दो चीजों पर कायम रहोगे तुम गुमराह नहीं हो सकोगे। सुनो, जमाना गुमराह हो सकता है, हर फिरका गुमराह हो सकता है, आलुल हदीस गुमराह नहीं है, इसलिए कि हमारी गारंटी मुस्तफा फरमा गए तरक तौफीक ममरैन, जब तक दो चीजों पर रहोगे
रहोगे तुम फिरका नहीं हो। जब तक दो चीजों पर रहोगे तुम हदायत पर हो, हक पर हो, दीन पर हो, शरीयत पर हो, मनहज सलफ पर हो, सहाबा इकराम के तरीक पर हो। इसलिए हम कहते हैं कि हम फिरका नहीं है, हम अलग नहीं हुए, हमारी गारंटी मुस्तफा देंगे। आज इस गए गुजरे फितनों के दौर में भी एक ही गिरोह तो है जो ये उम्मत के सामने बयानिया रख रहा है कि अहले हदीस के दो असूल, अहले हदीस के दो असूल, अहले हदीस के दो असूल, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, तरक्तु फीकुम अमरैन, मैं दो चीजें छोड़ के जा रहा हूँ। व मा कान लिल मोमिन वला मोमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम व मन यासिल्लाह व रसूलहु फ़क़द ज़ल्ल ज़लालन मुबीन। सहाबा किराम तो लेके तबीन तक जे एवं समझ नहीं आई, कोई आए पूरे डेरा खानदान पूरी दुनिया अंदर जो चैलेंज करे आले हदीस को, जो दावत दे आले हदीस को कहे कि फलां सदी के अंदर लफ्ज आले हदीस, फलां सदी के अंदर लकबे आले हदीस, फलां सदी के अंदर ये सिफाती नाम आरुल हदीस का साबित कर दो। जो हम आज से लेकर पीछे 1450 साल तक रसूलुल्लाह तक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये लफ्ज हर दौर में, हर सदी में, हर जमाने में उलमा मसाजिद मदारिस उलमा साबित कर दे, लफ्ज अली हदीस साबित कर दे, तो तुझे मानना पड़ेगा ये सिर्फ ये नाम आज का नहीं, ये मोहम्मद के सहाबा से शुरू हुआ है, आज तक जारी है, और इंशाअल्लाह ये लफ्ज ये लकब क़यामत तक अहले हक की पहचान रहेगा। ये हमारा तुर्रा इम्तियाज है, ये हमारा तमज्जुद है, ये हमारी शान है। जब हम नमाज पढ़ रहे होते हैं कुछ हमारे अमाल, कुछ हमारे औसाफ, कुछ हमारे नाम ऐसे हैं जो उससे पहचाना जाता है ये मनज ये गिरोह कौन सा है। जब हम नमाज किसी सफर में, सफरी किसी मस्जिद में, रोड के किसी मस्जिद में, दूर दराज इलाके में हम नमाज पढ़ रहे हो, हाथ सीने पर बांधे हुए हूँ, रुकू पर जाने लगे, हाथों को उठाए, तो हमें कहा जाता है कुछ चीजें हमारा तवज्जुद है, कुछ चीजें हमारा निशान है। तो लोग कहते हैं जब हम हाथों को उठाए ना तो लोग वेदे नाला ये कौन है, कुछ ही बोलो हमारी पहचान है ये लोग कौन है। कुछ चीजा पहचान होंगे ने जैसे समझ नहीं आई तो फिर इस तरह समझो बाहर जावी ना कोई दुकान है जी आंदियां ने जिंदा रंग एको जांदा ब्रांडेड कुछ है जी दुकान आंदियां ने या ऐ समझ लो जनाब KFC है ना ते जेड़े पासे जाओ जिस शहर जाओ तो रंग एको डिजाइन एको अंदाज एको पूरी दुकान तो वक्री नजर आती उत्ते बाबे एक दा यहूदी दा फोटो बनया हुंदा उन्होंने कहो ना भाई फोटो ला छोड़ो आंदे नहीं साडा ब्रांड है साडी पहचान है साडा तमज्जुद है। मैं बदबख्तो जालमो तुमसे तो वो KFC वाले चंगल जेड़े अपने बाबे दा फोटो नहीं लांदे के साडी पहचान है तुसा लफ्ज़े आले हदीस हटा दी है यही तो हमारी पहचान थी। हम जान दे देंगे लफ्ज़े आले हदीस पर ना मिटने देंगे ना मिटने दिए। मरकजी जमीयत आले हदीस का ये खासा रहा है। मुझे लोग कहते हैं मरकजी जमीयत आले हदीस ने इस उम्मत को इस मुल्क को क्या दिए। मैं कहता हूँ 40 साल से लोग पीछे लगे हुए लफ्ज़े आले हदीस को मिटाया चाहे, लफ्ज़े आले हदीस को खत्म किया चाहे, इस तमज्जुद को खत्म किया चाहे। लोगों ने कहा ये नाम नहीं होना चाहिए लिहाजा कोई नाम और बदलो, नाम और रखा गया। चंद सालों बाद उस नाम पर बैन पाबंदी लग गई फिर बैठे नाम कोई और होना चाहिए, दूसरा नाम रखा गया उस पर पाबंदी लग गई फिर कहने लगे कोई और नाम सोचो, तीसरा नाम सोचा गया, 14 नाम रखे गए, 14 नाम बैन हुए। ये सजा है, ये जुर्म की सजा है। तुमने लफ्ज़े आले हदीस को हटाया, तुमने आज तक एक नाम नहीं पाया। पहले दिन से हमारा नाम अहले हदीस था, अहले हदीस है, और इंशाअल्लाह क़यामत तक अहले हदीस हमारा नाम रहेगा इंशाअल्लाह। सरप्रस्त मरकज़ी जमीयत अहले हदीस पंजाब, कायदे पंजाब सैयद सफदैन शाह साहब नकवी। हमारी जमात का नाम मरकज़ी जमीयत, आगे की है
हमारा रिसाला मुजल्ला उसकी टाइटल क्या है बोलो? अहले हदीस। हमारा फखर लफ्ज अहले हदीस, लब्बे अहले हदीस। मैं आज की बात नहीं कर रहा, कितने सौ साल पहले इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमा गए, यौम नदु कुल्ला उनासिम बे इमामहिम, कियामत का दिन होएगा हर गिरन उदे इमाम दे नाम से बुलाया जाएगा। इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह इस आयत मुबारक के तहत लिखते हैं, आलुल हदीस तुहानु शरफ, तुहाडी इज्जत, तुहाडा वकार तुहानु मुबारक होवे, हर गिरन कियामत वाले दिन उदे इमाम दे नाम से बुलाया जाएगा। तुहाडा ताया मुहम्मद मुस्तफा के अलावा और इमाम है ही कोई नहीं। इमाम अहले हदीस कौन है? जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाकी सारे आइम्मा किराम, कोई हदीस दे फन दा इमाम, कोई रिजाल दा है फन रिजाल, कोई जनाब फिक दा इमाम, कोई मंतिक दा इमाम, कोई लुगत दा इमाम, कोई तफसीर दा इमाम, शरीयत दा इमाम एक कोई नहीं, जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दीन के इमाम, शरीयत के इमाम। यौम नदु कुल्ला उनासिम बे इमामहिम, क़यामत वाले दिन हर गिरोह नूं उहदे इमाम दे नां ते आवाज पैगी, अहले हदीस मुबारक होए, तुहाडा और इमाम को नहीं, तुहानूं आवाज पैगी कि दे नाम ते मुहम्मद मुस्तफा के नाम पर। हमारा हम नहीं जाएंगे, उस वक्त हिलना भी नहीं, अदा जाना भी नहीं। जब रब पूछेगा बहन भी टुर गए, शाफी टुर गए, मालकी टुर गए, हमली टुर गए, सुरवरदी चिश्ती अजमेरी, सारे सारे अपने अपने ग्रोह ना टुर गए, तुसी क्यों नहीं जानते? हम कहेंगे हमारा एक ही इमाम है, असा जाना नहीं जन्नत उस वक्त तक जब तक साढ़े इमाम ने आना नहीं। अस अपने इमाम नाल हम कौन है, मिल के कहिए हम कौन है? हम हदीस वाले हैं, रसूलुल्लाह वाले हैं, रसूलुल्लाह के बगैर ऐसा जन्नत नहीं जाना। मेरा इमाम, मेरा इमाम। सुनिए कब्र थे अंदर, मन रब्बो का मन नबियो का, अल्लाह मात कुल फी हाज़र रजुल अल्लज़ी बुइसा फीकुम इन्नहु रसूलुल्लाह व मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। रसूलुल्लाह तो बगैर न कब्र रोशन होनी है, न क्यामत वाले दिन किसी को झंडा होना है, न क्यामत वाले दिन किसी को कौसर का जाम जीना है, जामे कौसर किसे को लाना है, ना रसूलुल्लाह तो इलावा किसने जन्नत दरवाजा खुलवाना है, ना खटखटाना है। लिहाजा सारे नाल मुहब्बत करते हो, आओ मसलक अहले हदीस अपनाइए, मसलक अहले हदीस में जिए, मसलक अहले हदीस में मरिए, इसी मसलक का जीना है, इसी मसलक का मरना है। अल्लाह जुल जलाल की कसम है, हदीस पाक जब पढ़ता हूँ तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया क़यामत वाले दिन सबसे ज्यादा मेरे करीब वो होगा जो मुझ पर कसरत के साथ दुरूद पढ़ता है। जब मैंने इस हदीस को पढ़ा, इस हदीस को सुना, इस हदीस को पढ़ा, तो अहले हदीस हो तुम्हें मुबारक, तुमसे ज्यादा रसूलुल्लाह पर दुरूद पढ़ने वाला कोई नहीं है, तुम सबसे ज्यादा, तुम्हारे मदारस के अंदर पहले साल पहले दिन जब बच्चा दाखिल होता है, पहले दिन काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद से आगाज़ होता है। आज अभी चंद लम्हात बाद, चंद घंटों बाद अभी आपके सामने सही बुखारी की आखिरी हदीस का दर्श होने वाला है। खतीब पाकिस्तान कारी बिन यमीन आबिद साहब के खिताब के बाद जब दरसे सही बुखारी शुरू होगा तो यहाँ एक तालिब इलम आखिरी हदीस पढ़ेगा। जब यही तालिब इलम पहले दिन आया था, इसने पढ़ा था काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमल अमालु बिन्नियात, उस दिन दुरूद से आगाज हुआ था। आज ये सही बुखारी की तकमील फरमा रहे, आज भी यही बच्चा पढ़ते हैं काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज भी दुरूद से इख्तिताम इसकी क्लास का हो रहा है। हमारा अव्वल दुरूद पाक है, हमारा आखिर दुरूद पाक है। जिन लोगों ने दुरूद पढ़ने के दावे ताने, उनसे मुरवजा दुरूद आज तक वो पढ़ रहे हैं, जो रसूलुल्लाह ने नहीं पढ़ा, जो सहाबा ने नहीं पढ़ा, जो मुहद्दिसीन ने नहीं पढ़ा, दुरूद बना के मसनूई दुरूद बना के पढ़ रहे हैं। हम मसनून दुरूद पर आज तक कायम हैं। हमारी नमाज दुरूद के बगैर नहीं, हमारी दुआ दुरूद के बगैर नहीं, हमारे नफल हमारे फराइज दुरूद के बगैर नहीं, हमारे मदारिस दुरूद के बगैर नहीं। अगर इस तरह समझ नहीं आई, हमारे उलमा खुतबा वाइजीन मौजूद है, इनकी तकारीर सुनना, और कोई आए बंदा आप कॉपी पेंसिल लेके बैठ जाए। अभी हमारा ये इज्तिमा मरकज़ ईद का हजरत खतीबे पाकिस्तान कारी अब्दुर रहीम
कलीम रब की अमारत में शुरू हो चुके हैं। कोई कॉपी पेंसिल लेके बैठ जाए, जितने खतीब आए, जितनी बार हजूर का नाम आए, जितनी बार दुरूद पढ़ा जाए, लिखते जाओ फजर तक लिखते जाना। फिर कल किसी और मसलक का जलसा हो, वहां पर बेशक चले जाना, कॉपी पेंसिल लेके बैठ जाना। जो वहां वाइजीन खुतबा मुकर्रीन आए, वो पैगंबर पर दुरूद पढ़े, उनका दुरूद भी लिखते जाना, तादाद लिखते जाना। फिर आके सवेरे फैसले करना, अगर दुरूद उधर ज्यादा हो तो वो हक पर, अगर दुरूद हमारे यहाँ मसनून भी हो, मशरूफ भी हो, ज्यादा भी हो, तो फिर सुन लीजिए, हमसे ज्यादा हजूर के करीब न कोई दुनिया में है। क्यों? हजूर तरका हमें देंगे, विरासत हमें देंगे, इल्म हमें देंगे, हदीस हमें देंगे, शरीयत हमें देंगे, सुन्नत हमें देंगे। हम आदिल लोग हैं जो सुन्नत पर, दीन पर, शरीयत पर कायम है, न दीन बढ़ने दिया न घटने दिया, दुरूद पाक पर कायम है, और इंशाल्लाह हम ही होंगे हजूर की गुलामी में जन्नत में जाने वाले। और हम कह रहे हैं आज भी कि सबसे ज्यादा दुरूद हम पढ़ते हैं, इसलिए कि हम बोलो हम कौन है, मसला के अहले हदीस हम कौन है, शाह साहब नकवी जरा मिलके एक ही आवाज में हम कौन है, हम सबसे ज्यादा दुरूद पढ़ने वाले हैं, हम हजूर के दीन के पैरेदार रखवाले हैं। और सुन लीजिए बात, अगर अहले हदीस न होते, अल्लाह की कसम दीन मिट गया होता। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, दीन को नाज़िल रब ने किया, इसका मुहाफिज रब है, लेकिन अल्लाह ने हिफाजत का जरिया इसी जमात को बनाया है। ये मानते हो कि दीन का नाज़िल करने वाला रब है, ये भी मानते हो कि अल्लाह इसकी हिफाजत करने वाला है, ये क्यों नहीं मानते कि इसकी हिफाजत अल्लाह ने आज तक किन लोगों के जरिए की है? वही मुहद्दिसीन, वही आलुल हदीस, वही मदारिस अहले हदीस। इनके साथ मोहब्बत कीजिए, इनके साथ प्यार कीजिए। अल्लाह मुझे और आपको तौफीक दे। अकूल कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाल मुस्लिमीन व आख़िर दावा अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।